ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਫਾਪਰ ਪਈ ਹੋਈ ਤਾਂ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਲੜਕੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਵੈਕੇਸ਼ਨ ਵਾਪਸੇ ਦਾ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਉੱਪਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੇਮਕੁੰਡ ਸਾਹਿਬ ਗੋਬਿੰਦ ਧਾਮ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਅਸੀਂ ਰਾਤ ਆ ਗਏ ਸੀ ਇੱਥੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਜੋਸ਼ੀ ਮੱਠ। ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਹੈ ਗੋਬਿੰਦ ਘਾਟ ਨੂੰ। ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੇਮਕੁੰਡ ਸਾਹਿਬ ਜੋਸ਼ੀ ਮੱਠ, ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਤੋ ਦੇਖੋ ਜੀ ਜੀ ਆਪਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਿਆ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ। ਦੇਖੋ ਵੀਰੇ ਕਿੰਨੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਆ ਕੇ ਖੜ੍ਹ ਗਏ ਸੀ ਰਾਤ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ ਆਏ ਇੱਕ ਦੋ ਤਿੰਨ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਸੀ ਬਸ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਲਏ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜੋਸ਼ੀ ਮੱਠ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਚੱਲੇ ਉਰੇ ਤੋਂ ਗੋਬਿੰਦ ਘਾਟ ਨੂੰ। ਹੁਣ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਦੇਖੋ, ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਉਰੇ 7:33, 10-15 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਹੀ ਆ ਉਰੇ ਤੋਂ, ਬਸ 20-25 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣਾ। ਲਓ ਜੀ ਜਕਾਰਾ ਲਾ ਦਿਓ, ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਚਲੋ ਆਓ ਚੱਲੀਏ। ਲੋਕ ਨਾ ਬਰੋ ਵਾਲੇ ਆ, ਬਾਰਡਰ ਰੋਡ ਆਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਨੂੰ ਕੱਢਣ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾਲ। ਗੋਬਿੰਦ ਘਾਟ ਰਹਿ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਤੋਂ 10 ਕਿਲੋਮੀਟਰ। ਲੋ ਜੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼੍ਰੀ ਗੋਬਿੰਦ ਘਾਟ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਤੇ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ 8:20 ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਉਹ ਗੋਬਿੰਦ ਘਾਟ। ਉੱਦਾਂ ਨਾ ਉਹ ਰਵਾਨਗੀ ਲਈ ਓਪਨਿੰਗ ਸੈਰੇਮਨੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਉਂਦੇ। ਘਾਟ ਤੋਂ ਓਪਨਿੰਗ ਸੈਰੇਮਨੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਯਾਤਰਾ ਦੀ, ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਇੱਧਰ ਸਾਹਮਣੇ ਗੋਬਿੰਦ ਘਾਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਉਰੇ ਓਪਨਿੰਗ ਸੈਰੇਮਨੀ ਦੇ। ਇਸ ਵਰਸ਼ ਵੀ ਬਹੁਤ ਟਰੱਸਟ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕਾਰਜ ਕੀਏ, ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਤਰਫ ਤੋਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਾਰਜ ਕੀਏ ਨੇ। ਇਹ ਜੋ ਟ੍ਰੈਕ ਰੂਟ ਹੈ ਗੋਬਿੰਦ ਘਾਟ ਦਾ, ਉਸਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਾਰਜ ਕੀਏ ਗਏ ਨੇ। ਰਸਤੇ ਮੇ ਸ਼ੈਡ ਵੀ ਬਣਾਏ ਗਏ ਹੈ, ਮੈਡੀਕਲ ਰਿਲੀਫ ਪੁਆਇੰਟ ਬਣਾਏ ਗਏ ਹੈ, ਬੈਂਚ ਲਗਾਏ ਗਏ ਹੈ, ਰੇਲਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਲਓ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੋ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼੍ਰੀ ਗੋਬਿੰਦ ਘਾਟ ਸਾਹਿਬ। ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼੍ਰੀ ਜੀ ਆਇਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਇੱਥੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਲਏ, ਵੀਡੀਓ ਗਰਾ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈ, ਵੀਡੀਓ ਅਲਾਊਡ ਨਹੀਂ ਸੀ ਅੰਦਰ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਨਾ ਉੱਪਰ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਪੁੱਲਣਾ ਤੱਕ, ਜਿਹੜਾ 3-4 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਜਿਹੜਾ ਰਾਸਤਾ ਬਣਿਆ ਨਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਉੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੇ। ਹੁਣ ਚਲੋ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਆਪਾਂ, ਯਾਤਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਦੇਖੋ ਰਹਿ ਗਿਆ ਉੱਧਰ ਹੈਲੀਪੈਡ, ਉੱਧਰ ਉਹ ਵਿਊ ਦੇਖੋ ਉੱਪਰ ਬਰਫ ਪਹਿਲੇ ਦੂਏ 'ਚ ਚੜ੍ਹਦਾ ਉਹਨੇ। ਲਓ ਜੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਪੁੱਲਣਾ ਪਿੰਡ, ਦੇਖੋ ਪੁੱਲਣਾ ਪਿੰਡ
इधर खड़ी आर्मी की कानवाई इतने ना तुम सारे जाने भी आने वाले यात्री रजिस्ट्रेशन करा के आए और चैकिंग होंगी है इस पॉइंट पर रजिस्ट्रेशन जो आप कर लो या सेंटर बने हुए गुरुद्वारा साहब च भी हो जाती है ऋषिकेश या रास्ते च भी चैक होंगी है और चैकिंग होंगी है रजिस्ट्रेशन की उपर आके ना सारे मोटरसाइकिल कट्ठे लगाते उरे आ 200 रुपया परची लगी उरे उरे तो ट्रैकिंग हो गई है शुरू आ देखो कितनी छोटी जी बच्ची जा रही है उरे हेलो हेलो चलो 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 हो गई है चढ़ाई शुरू सीधी नवे रास्ते बने इतकी देखते कि बने आ दिखाने थानू सारे चलो भाई चलो अगे आके ना रास्ते चाहे शेड बने उरे जाके रेस्ट कर सकते लैटरिन बाथरूम बने हुए पानी पीण ली मतलब रास्ते च ट्रैकिंग च कोई दिक्कत नहीं आती है अपना आ देखो इतने खच्चर घोड़िया वास्ते चारा जाता जरा इधर लेके जाते इधर पहाड़ी लोग असी पहुंच गए उरे जंगल चट्टी आ देख सकते हो फुला की घाटी उरे तो 12 किलोमीटर रहेगी है उरे बनी हुई दुकाना उरे खाण पीन का समान जो भी खाना पीना आप खा पी सकते इधर वैली का व्यू एंजॉय करो व्यू देखो कितना शानदार है ना रास्ते इदा बोतल कैरी करके ना ए पानी भर के पिछ ग्लूकोज पा लियो पा के ना रास्ते थोड़ा ही चढ़ते हैं ना जब आप ट्रैकिंग करते हैं तो डीहाइड्रेट होने का खतरा रहता थोड़ा लो जी पिछे तो असं आ गए 4-5 किलोमीटर आ गया तकरीबन 3-4 कदे हूँ उरे तो हेमकुंड साहब रह गया 13 किलोमीटर गागरिया उही होगा गोबिंद धाम गागरिया गागरिया होगा और 6-7 कौना इधर बिक्की जी आराम ले रहे बहुत बार फापर पई हुई अगे ना देखो रास्ते च का छोटी जी लड़की जाती है देखो कि जनून है हेलो गल सारी जनून दी है कोई कठिनाई नहीं कोई कुछ नहीं इधर देखो रास्ते च ना ये इदा पहाड़ा के उपर इदा समान लेके जाते हैं ये पोर्टर कहते हैं इन्हू जो समान एक दूसरी जगह ढाते ना पहाड़ों स्ट्रगल बहुत है ना भरावान का पुंडियार रह गया कि 2 किलोमीटर इतों इतने एक ना रास्ते भंडार मैडिकल फ्री मैडिकल कैंप लगे हुआ इधरले जिले के शहर के नाव है सारे की सोसायटी बनी हुई है एक कट्ठे होकर सेवा करते हैं भंडार तो ना उरे भंडार तो नवा रास्ता बनया जो अगे ना नदी पार करते होंगे आपर तो नवा पुल चालू हो गया वो दिखाने आ देखो व्यू देखो जन्नत है यार वो देखो पहला वो पुराना रहा वो हुंदा आ नवा बनया रहा जो
ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਡੀਕਲ ਕੈਂਪ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਫ੍ਰੀ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਦੇ ਆ ਔਰ ਇਹ ਇਲਾਜ ਕਰਦੇ ਮਾਲਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਦਵਾਈ ਲੈਣੀ ਹੈ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਖੰਘ ਜ਼ੁਕਾਮ ਬੁਖਾਰ ਜੋ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਫ੍ਰੀ ਕੈਂਪ ਲੱਗਦਾ ਮਸਾਜ ਵਾਲੀਆਂ ਉਹ ਮਸਾਜ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਸਭ ਦਵਾਈਆਂ ਜੋ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ ਉਹ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਗਰੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਛੋਲੇ ਮਿੱਟੀਆਂ ਖਿਲਾਂ ਹਾਂਜੀ ਅੰਕਲ ਜੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜੀ लोकेशन बस छोटा जा बच्चा देखो हां विक्की ठीक है थोड़ा ही रह गया हूं पिछले साल के मुकाबले इस साल राह बहुत वधिया ट्रैकिंग वाला व्यू देखो कितना जबरदस्त है हौली हौली चढ़ाइया चढ़ते जाते हैं आ देखो कुदरत का नज़ारा बिच पहाड़ा के बिच रिसदा आता पानी दरख्त के नीचे एन मिनरल वाटर गया देखो बर्फ भी झरना ही जमया हुआ पूरा पर झरना आ रहा है पूरा जमया हुआ बर्फ का इतने व्यू पॉइंट से पहुंच गया इधर है ये है हेलीपैड इधर वो कैंपिंग साइड बनी हुई है देखो व्यू देखो उरे का कितना जबरदस्त है गंजे गंजे जे पहाड़ शुरू होने लग गए सारे बर्फा वाले पहाड़ वो सामने बर्फ पई हुई पहाड़ में तुम देखते हो जी तार जा रही है ये हैगी जियो फाइबर की और सिर्फ जियो का ज़्यादातर टावर हैगा रेंज हैगी है एयरटेल की टामी टामी आ जाती है इधर आह गढ़वाल स्काउट के रेजिमेंट के फौजी वीर रेस्ट कर रहे इन्ह की ड्यूटियां लगिया हुई और उपर नू जा रहे हैं गोविंद धाम से गुरुकुंड साहब ने इधर आ कैंप्स बने हुए अगर तुम इतने कैंप्स रहना तो वह भी रह सकते थलो व्यू पॉइंट तो बाद रास्ते च ना देखो व्यू बहुत वधिया होंगे कई भी शॉर्टकट मारते इधर पर इतना नहीं करने इदा थकावट ज़्यादा होंगी इस तरह बाइक चाल चली जाओ यही ट्रैकिंग का असूल है पहुँचे गए बस वो उपर गोविंद धाम आ गया करके हम आप पहुँच गए गोविंद धाम सानू हो गया और सवा तीन असी सवा तीन पहुँच गए लो जी आप पहुँच गए गुरद्वारा हेमकुंड साहब गोविंद धाम इधर वो दरख्त आ जिथे बाबा मोदक सिंह ने खोज करते समय उपर तो आके उरे रेंदे होंगे दरख्त च रेंदे होंगे बाबा मोदक सिंह ये सामने लंगर आ गया वीडियो चंगी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करो थोड़ा सारे का बहुत बहुत धन्यवाद।